दोस्तों, एक शादीशुदा महिला होती है और उस महिला के 2 बच्चे होते हैं और वो महिला एक दिन अपने प्रेमी को अपने ही घर में बुलाकर उसके साथ शारीरिक संबंध बना रही होती है। तभी अचानक से उसके घर से अंदर के कुछ आवाज़ें आने लगती है और वो आवाज़ें उसकी सास सुन लेती है, जो कि एक कमरे के अंदर से खटर-खटर की आवाज़ आ रही होती है। जैसे ही ये आवाज़ आती है, उसकी सास की नींद खुल जाती है और जब वो सास जागती है और अपने बहू के कमरे के पास आकर कान लगाकर जब सुनती है, तो उसके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती है। अंदर से बहुत ही ज़ोर से हाँफने की आवाज़ आ रही थी और वो सास ज़ोर-ज़ोर से चिल्लाने लगती है, दरवाज़ा खटखटाने लगती है और जब दरवाज़ा खोलकर अंदर जो वो मंज़र देखती है, उसे देखकर तो मानो उसके पैरों तले से ज़मीन ही गायब हो जाती है। और जब लोग उस घर की तलाशी लेते हैं, तब जो उसके घर के अंदर से निकलता है, वह और भी हैरान कर देने वाला था। आखिर वो महिला उस रूम के अंदर किसके साथ थी और आखिर वो व्यक्ति अचानक से कहाँ गायब हो गया था? तो चलिए आज की इस कहानी में विस्तार से जानते हैं और इस घटना के भी बारे में जानेंगे कि आखिर उस कमरे के अंदर ऐसा क्या था, जिसे देखकर उसकी सास के भी पैरों तले से ज़मीन गायब हो गई है। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह की कहानी हमारे इस चैनल पर आपको बराबर देखने को मिलती रहेगी। नई-नई कहानियाँ, नई-नई न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ और नई-नई इमोशनल स्टोरी, लव स्टोरी, क्राइम कहानी जैसी सभी वीडियो हमारे इस चैनल पर आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए इस कहानी की शुरुआत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुशील पंडित और आज की यह घटना उत्तर प्रदेश राज्य के अयोध्या जिले की है। उसी के अंतर्गत कालापुरंदर एक थाना क्षेत्र होता है। उसी थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक बभनगामा छोटा-सा गाँव होता है और उसी गाँव में एक व्यक्ति रह रहा होता है, जिस व्यक्ति का नाम मोहम्मद अलीम होता है और उसी के पड़ोस में एक महिला रहती है, जिस महिला का नाम सजातिया खातून होता है और वो महिला शादीशुदा होती है। वो अपने पति और 2 बच्चों के साथ और अपने सास के साथ रहा करती थी। लेकिन वो शुरुआती समय में अपने बच्चों और अपने पति के साथ बहुत खुश होती है। लेकिन जैसे-जैसे शादी के कुछ वक़्त बीतते हैं, साल 2 साल, लगभग 5 साल शादी का वक़्त बीत जाता है। उसके बाद अचानक से उस महिला का जो पति होता है, वो पैसे कमाने के लिए, रोज़ी-रोज़गार के लिए दुबई जैसे बड़े विदेशी में कमाने के लिए चला जाता है और वहाँ से अपने परिवार की देखभाल करता है। उसकी हर ज़रूरतों के लिए वहाँ से दिहाड़ी मज़दूरी कर अपनी पत्नी, अपने बच्चों और अपने माँ के लिए पैसे भेजा करता था। सजातिया खातून जो होती है, उसका जो ससुर होता है, वो नागपुर में रहकर काम कर रहे होते हैं और उस महिला के पति को विदेश गए हुए लगभग 1 से डेढ़ साल का वक़्त बीत जाता है और इसी दौरान उस सजातिया खातून नाम की महिला को अपने ही पड़ोस में रहने वाले मोहम्मद अलीम के साथ प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है और वो अपने प्रेमी को अक्सर अपने घर में रात के समय बुला लिया करती थी और उसके साथ प्यार-मोहब्बत और शारीरिक संबंध बनाया करती थी। सास जो होती थी, वो अपने अलग कमरे में सोती थी, उनके दोनों बच्चों अलग कमरे में सोती थी और वो शादीशुदा महिला अपने एक अलग कमरे में सोती थी और अपने प्रेमी को रोज़ रात के समय घर पर बुलाकर उसके साथ रिलेशन बनाती, उसके साथ शारीरिक संबंध बनाती और यह सिलसिला लगभग 2 सालों तक चलता है और इसकी किसी को कानो-कान खबर तक नहीं होती है। लेकिन एक दिन अचानक से यह मामला गाँव में फुसफुसाने लगता है। यानी कि इस मामले को लेकर गाँव में कुछ लोगों के बीच चहल-पहल होने लगती है कि वो व्यक्ति फलना आदमी के पत्नी के पास अक्सर रात को जाया करता है। जब ये बात उस महिला सजातिया खातून के सास को पता चलती है, तो उनके तो पैरों तले से ज़मीन ही खिसक जाती है और उनको बिल्कुल ही यकीन नहीं हो रहा है कि उसकी बहू इस तरह की हरकतें कर सकती है और ना ही साथ उस मोहम्मद अलीम के ऊपर लोग विश्वास कर पा रहे थे, क्योंकि वो जो रोज़ है 5 वक़्त का नमाज़ पढ़ता था और इसके बावजूद भी वो दूसरे के पत्नी के साथ अवैध रिश्ते बना रहा था।
लेकिन इसके लिए जब उसकी सास को कानों में ये खबर पहुँचती है, तब उसकी सास उसे रंगे हाथों पकड़ने के लिए पूरी प्लानिंग कर लेती है। और जब एक दिन वो उसकी सास अपने कमरे में सोने के लिए चली जाती है, तभी वो महिला रात के लगभग 12 से 1 बजे के आसपास वो अपने प्रेमी मोहम्मद अलीम को फ़ोन करती है और अपने कमरे में फिर से उसे बुलाती है। लेकिन अब की बार जब उस महिला का प्रेमी उसके कमरे में पहुँचता है और दोनों एक-दूसरे के साथ बैठे होते हैं, दोनों एक-दूसरे के कपड़े उतार कर एक-दूसरे के साथ शारीरिक संबंध बना रहे होते हैं, तभी उस कमरे के अंदर से खट-खट की आवाज़ें आने लगती है। जैसे ही ये आवाज़ें आती है, उसकी सास की नींद तुरंत खुल जाती है और जब वो सास की नींद खुलती है, वो धीमे-धीमे कदमों से अपनी बहू के कमरे के पास आती है। जब दरवाजे के पास आती है, तो वहाँ पर उसे काफ़ी ज़ोर-ज़ोर से आवाज़ें सुनाई देती है और जब वो आवाज़ें सुनती है, तो वो बहुत ही ज़्यादा घबरा जाती है और अपने बहू की घर के दरवाजे को खटखटाने लगती है और ज़ोर-ज़ोर से चिल्लाने लगती है। लेकिन वो महिला दरवाज़ा नहीं खोलती है और सबसे पहले अपने प्रेमी को अपने ही बेड के अंदर जिस बेड बॉक्स में ऊपर में सोती थी, उसी बेड बॉक्स में अपने प्रेमी को छिपा देती है और उसके बाद वो दरवाज़ा खोलती है, तब तक गाँव के लोग जो होते हैं, उनके कानों तक भी ये आवाज़ें पहुँच जाती है और वो लोग भी घर के आस-पास पहुँच जाते हैं। और जब उसकी सास से पूछता है कि आखिर सारा मामला क्या है, बातचीत क्या है, तब वो महिला बताती है कि इसके कमरे के अंदर से बहुत ही ज़्यादा ज़ोर-ज़ोर से हाँफने की आवाज़ें आ रही थी। जब लोग उस महिला के घर के अंदर घुसते हैं और घर में तलाशी लेते हैं, उसके बाद जो देखते हैं, तो वो भी दंग रह जाते हैं। दरअसल एक-एक चीज़ को हटाकर उसके कमरे की तलाशी ली जाती है और जब उस बेड बॉक्स को खोला जाता है, तो उस बेड बॉक्स के अंदर एक नौजवान युवक जिसका नाम मोहम्मद अलीम था, वो छिपा हुआ होता है। और जब इस मामले में उस महिला से पूछताछ करती है, तब वो महिला कुछ भी बताने से साफ इनकार कर देते हैं और इसको लेकर उस युवक मोहम्मद अलीम को बहुत ही ज़्यादा पिटाई की जाती है और इस मामले की जानकारी तुरंत ही उस सजातिया के पति को दी जाती है, जो कि विदेश में रहकर काम कर रहे थे। जैसे उसे ये पता चलता है कि उसकी पत्नी एक दूसरे युवक के साथ अक्सर घर में शारीरिक संबंध बनाया करती थी, तब पति बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और तुरंत ही फ़ोन पर ही वो सऊदी अरब से ही अपने पत्नी को तलाक दे देता है। जैसे ही ये बात उसके पत्नी को पता चलती है, यह बात गाँव के पंचायत में पहुँच जाती है। लेकिन गाँव के पंचायत में जब ये बात पहुँचती है, तो गाँव वाले भी इस फैसले को एक अलग ही मोड़ दे देते हैं। दरअसल वो लोग अपना पल्ला झाड़ते हुए उस महिला को कोर्ट में जाने को कहते हैं और साथ ही साथ उसके पिता के ऊपर ये दबाव बनाया जाता है कि वो अपनी बेटी की शादी उसी युवक से करे, जिस युवक से वो प्रेम करती है और जिसके साथ वो रंगे हाथों अश्लील हरकत करते हुए पकड़ाई है। लगातार साथ ही साथ उस लड़के मोहम्मद अलीम के ऊपर भी दबाव बनाया जाता है और इन दोनों को शादी करने के लिए कोर्ट में पेश किया जाता है और आखिरकार दोनों एक-दूसरे के साथ कोर्ट मैरिज शादी कर लेते हैं और साथ ही साथ जो सजातिया खातून थी, उसके जो 2 बच्चे होते हैं, उनमें से एक बच्चा उस महिला के ऊपर सौंप दिया जाता है और दूसरा बच्चा उसके पति को सौंप दी जाती है। और उसके बाद दोनों अलग-अलग ज़िंदगी जीना शुरू कर देते हैं। लेकिन आश्चर्य और हैरानी की बात है, जहाँ एक पति अपनी पत्नी और अपने बच्चों के शौक को पूरा करने के लिए उनसे दूर होकर अपने माता, अपनी पत्नियों से दूर होकर पैसे कमाने के लिए चले जाते हैं। आजकल वहीं पर वही पत्नी अपने पति को धोखा दे देती है और अपने प्रेमी और अपने जो शौक हैं, अपने जो हवस हैं, उसे मिटाने के लिए अपने ही पड़ोस में रहने वाले युवक के साथ अवैध रिश्ते, अवैध संबंध बना लेते हैं, जो कि कहीं न कहीं एक गलत रास्ता है। बाकी दोस्तों, इस तरह की घटना और इस तरह की कहानी को सुनाकर हमें किसी के दिल को ठेस पहुँचाने का कोई भी इरादा नहीं है। बस आप लोगों को जागरूक करना है और सतर्क करना है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइए, क्या इस महिला ने जो किया ये सही था? या उसके पति जो अपने परिवार को छोड़कर विदेश में रहकर पैसे कमा रहा था, क्या ये गलत था? हमें इस वीडियो से इजाज़त दीजिए और इस वीडियो से मैं विदा लूँगा और फिर मैं मिलूँगा आपसे अगला एक नई एपिसोड में, एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद,
जय भारत, सतर्क रहिए, सावधान रहिए।